दोस्तों, यह बिल्ली और उसका छोटा बच्चा अपने घर के पास एक पेड़ पर खेल रहे होते हैं। अचानक बच्चा पेड़ से गिर जाता है और रोने लगता है। तभी एक शरारती सांप वहां आ जाता है और बच्चे की तरफ बढ़ने लगता है। बिल्ली यह देखकर बहुत डर जाती है और बच्चे को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन सांप बहुत तेज होता है। एक समझदार तोता यह सब देख रहा होता है। वह तुरंत पुलिस को फोन करता है। पुलिस तुरंत आती है और सांप को पकड़कर ले जाती है। बच्चा सुरक्षित बच जाता है और बिल्ली बहुत खुश हो जाती है। तो दोस्तों, क्या आपने अभी तक इस समझदार तोते के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया?